Yo, तो आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम आई एम बैक विद ए अनदर वीडियो। सो तो अपन लोग अभी जाने वाले हैं एक चीट मील के लिए, बिकॉज़ इसके बाद मैं 1 साल तक कोई भी बाहर की कोई भी चीज़ नहीं खाऊँगा जो भी अनहेल्दी होगी, हेल्दी मैं खा सकता हूँ। सो 1 साल मतलब ऐसे कह सकते हैं बहुत बड़ा नंबर है, बट मेरे को करना है क्योंकि देखो फिज़िकली ज़्यादा फ़र्क पड़े ना पड़े, क्योंकि अगर आप हफ़्ते में 6 दिन अच्छे से जिम जा रहे हो और डाइट ले रहे हो और 7वें दिन भी अपनी डाइट ले रहे हो और एक छोटा-सा चीट मील ले रहे हो, उससे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा नहीं। बट मेरे को क्या है, मेरे को अपनी मतलब 1 मिनट पंखा बंद कर दूँ यार, सेट। आवाज़ थोड़ी ख़राब गई होगी बट अब अच्छी जाएगी। तो इससे क्या है कि बॉडी पे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, बट मेरे को तो अब माइंडसेट पे काम करना है अपने मेनली, तो इसलिए मैं करने वाला हूँ। तो आज तारीख़ है 21 सितंबर और 2025 है। तो मैं अगले साल तुम्हें फिर दोबारा यहीं पे एक और अगली चीट मील लेता हुआ मिलूँगा 21 सितंबर 2026 को एक नए अंकित के साथ, जिसकी बहुत अच्छी बॉडी होगी और शायद ये सैंडो उसने ना पहन रखी हो क्योंकि इतनी अच्छी बॉडी हो, ठीक है, उस टाइम पे। तो वैसे तो मैं ज़्यादा वैसे भी बाहर का खाता नहीं हूँ, बट वही है कि अगर ये चीज़ नहीं है माइंड में तो कभी कभार जैसे दोस्त के साथ गए या कभी ऐसे तो फिर खा लेते हैं। वैसे तो मेरे को हेल्दी खाने का टेस्ट ही बहुत अच्छा लगता है, तो ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। तो अभी अपन लोग चलते हैं, ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, सीधा अपनी चीट मील लेने। और पर अपना प्रोटीन इंटेक पूरा करना चाहिए। तो मेरा प्रोटीन का क्या है, बोतल पे ही लगा के मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो इसको बोतल को ले लूँ मैं, दूसरी चीज़ लगा दूँ, एक सेकंड। हाँ, तो इसमें है 1 स्कूप प्रोटीन, वे प्रोटीन, एंड मैं इसको गन्ने के जूस के साथ लेता हूँ क्योंकि ये मैं वीगन हूँ, तो मेरे को प्लांट बेस्ड प्रोटीन लेना होता है, तो इसका टेस्ट थोड़ा अजीब रहता है, तो मेरे को इसके साथ लेना पड़ता है, ठीक है। तो एक चीज़ मेरे को बता देता हूँ कि जैसे आपका अगर चीट डे है तो उस दिन आपको ऐसे नहीं करना है कि आपको पूरा ही अनहेल्दी खाना है या अपना जो डाइट है उसको फॉलो नहीं करना। अपना प्रोटीन इंटेक पूरा करो, उसके बाद जो चीट मील खानी है वो खाओ। लाइक मैं आपको अपना बताता हूँ, मैं कल रात से मैंने अपना मतलब एक दिन मैं सोचता हूँ फास्ट रखने का, संडे के दिन, ठीक है। तो शनिवार की रात को मैंने 8 साढ़े 8 बजे लास्ट खाया होगा। उसके बाद मैं सुबह आज के 3 बजे तक मैंने कुछ नहीं खाया, तो मतलब वही 16 17 18 घंटे मैंने फास्ट रखा। मैं और लंबा रख सकता था, बट मेरे को राइड करने आना था, रैपिडो करता हूँ मैं, तो थोड़ा शरीर में जान होना चाहिए, तो मैंने इसलिए खाया। और कोई नहीं, 17 18 घंटे भी बहुत हैं। तो फिर मैं अब उस टाइम मैंने खाया, तो अब मैं अपने 50 ग्राम प्लस प्रोटीन मैं खा चुका हूँ अभी तक, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, अपना प्रोटीन इंटेक से वो मत करना। और बाकी तो कुछ नहीं, इसे ख़त्म करते हैं और चलते हैं फिर अपन लोग अपनी चीट मील लेने। एक पिज्जा, पिज्जा पिज्जा ऑर्डर में से टाइम लगेगा। एक्सक्यूज मी सर, कितना? 50 मिनट का। 50 मिनट? लो ऑर्डर तो लो, ऑर्डर तो लो। ऑर्डर ओनली कैरेट होगा। किस नाम से होगा? ओनली कैरेट, ओनली कैरियर, कैरियर। नॉट डाइनिंग। कितने का है? कौन सा पिज़्ज़ा चाहिए? पूरा मेन्यू चेक कर लो आप।
भैया आप अपने आप दे दो कोई जो ढंग का लगे टेस्ट में। इनके पास इनमें ट्राई कर लीजिए। अच्छा भैया ये सही है, पनीर अनियन कैप्सिकम करवा रहे हो, बैठ जाऊँ? बैठिए आप। Thank you.